खांसी के घरेलू उपाय। हल्का गुनगुना पानी, जितना हो सके हल्का गुनगुना पानी पिए। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। हल्दी वाला दूध, बचपन में सर्दियों में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज़ हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेज़ी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टी मौजूद रहती है जो कि इन्फेक्शन से लड़ती है। इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी सर्दी खांसी और जुकाम के लक्षणों में आराम पहुंचाती है। पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ फॉलो कीजिए हमारे फेसबुक पेज को भी इसी तरह के और वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।